Very good evening, everyone. My name is Shubham Singhania, and I'm your mentor for UGC NET Paper 1, Paper 2, Commerce and Management. Today, we have a very special guest. She is Ms. Shilpa, and she has qualified her UGC NET JRF in Commerce in the very first attempt with 99.97 percentile. And that is huge for the very simple reason ki 134,000 students ne apply kiya tha. Approximately, usme se sirf 1% logo ko JRF mila hai. So this is a sheer hard work and dedication जिसकी वजह से यहाँ पहुंची हैं. Heartiest congratulations, Shilpa. We are very glad to have you here. Thank you so much, sir. Thank you so much. So Shilpa, सबसे पहला question एक cliche question है that how does it feel? कैसा लग रहा है आपको? How are you feeling after qualifying this prestigious exam of UGC NET JRF in your very first attempt? Sir, it's feeling so good. I'm feeling so high that I qualified this exam. I did a lot of effort and now hard work pays off. So it's feeling really very rewarding. Of course, because बहुत अच्छा लगता है जब hard work के बाद result आते हैं, fruits मिलते हैं basically. So I think that is a sheer hard work and dedication जो आपने दिखाया है, and many congratulations for that once again, Shilpa. Thank you, sir. Thank you so much. Shilpa, एक बहुत ही basic सा question कि what has been your educational qualification? क्या background रहा है आपका? अगर कुछ work experience रहा है तो उसके बारे में please हमें कुछ बताइए. Sir, I'm an MBA and after my MBA, I qualified bank PO, IBPS PO exam. Oh, for the nice. Very first time, just like IBPS ne jab PO ke exam conduct karna shuru kiya in 2012. Mm-hmm. In 2011, I qualified that exam and in 2012, I got posted in Canara Bank as PO. Fantastic. So I worked as an officer for 5 mm-hmm. years there, and then due to some reasons I had to resign that job. Okay. And sir, then I thought ki mujhe kuch karna chahiye because my mm-hmm. educational background was quite good since right. beginning. Like right. in my 12th standard, I got 94%. Oh. That back in 2006. Oh, that was so huge. That is amazing because us time pe to itne percentage bahut kam logo ke aate the. So I can imagine that. Sir, yes, mere district mein maine top kiya tha commerce mein 12th mein. Fantastic. So uske baad MBA bhi maine fourth semester mein in all four semester I topped in my college. Fantastic. So mujhe aise kuch lagta tha ki mujhe apni like knowledge ko aise waste nahi karna chahiye. But mere priorities ke according then I choose ki mujhe teaching mein jana chahiye. बट सर टीचिंग में जाने से पहले आई वॉन्ट टू लाइक एक्सप्लोर माई सेल्फ की एज अ टीचर मैं कैसा परफॉर्म कर सकती हूँ. सो आई टुक एडमिशन इन एमकॉम इन 2019 इन पुणे यूनिवर्सिटी एंड अलोंग विद दैट साइमल्टेनियसली आई स्टार्टेड वर्किंग देयर एज अ गेस्ट फैकल्टी इन बीबीए डिपार्टमेंट टू. ओके. एंड फ्रॉम देयर आई कम टू नो फ्रॉम द स्टूडेंट्स फीडबैक एंड मुझे खुद भी रियलाइज हुआ कि उस प्लेटफॉर्म पे मैं बहुत अच्छा कर रही हूँ. Mm-hmm. And then I attempted NET in 2020, and here is the journey now. 21. Fantastic. I think कि जब आप experience करने लगते हैं, जैसे आपने कहा कि मैंने as a faculty पढ़ाना शुरू किया, I think, और जब students के feedback आते हैं, तो आपको actually पता चलता है कि ठीक है, जो मैं पढ़ा रही हूँ, क्या students समझ पा रहे हैं, whether they are understanding it, and साथ साथ उनके जो feedback होते हैं, उससे improvement भी बहुत होता है, that I can improve it also. Definitely, sir. मुझे realize हुआ कि मैं स्टूडेंट से उनके लेवल पे कनेक्ट हो पा रही हूँ, उनके माइंड तक मैं पहुंच पा रही हूँ, तो मुझे definitely ये करियर परस्यू करना चाहिए. Fantastic. That is amazing, Shilpa. Heartiest congratulations because I'm very sure कि एक बार जॉब करने के बाद जो आपने जॉब शुरू कर दिया था उसके बाद दोबारा से स्टार्ट करना बिकॉज आपने फिर मास्टर्स इन कॉमर्स किया, ठीक है, इनरोल किया अपने आपको, वो आई एम श्योर की थोड़ा जॉब छोड़ने के बाद चैलेंजिंग रहा होगा, बट जैसे कहते नहीं है कि हार्ड वर्क पेज ऑफ और आपके हार्ड वर्क ने आपको आज यहाँ पहुंचा दिया. Sir, for the 5 years continuously, I was not in touch with the books. Right. But I can understand that. That is why I'm saying. Right. But sir, when I again started this journey, I really enjoyed it. Fantastic. And in my MCOM too, I got 81.81%. Oh, that's amazing. मुझे बहुत अच्छा लगा कि after 8 years, अगर मैं MCOM में इतने अच्छे marks ला सकती हूँ, तो मैं कुछ कर सकती हूँ. बिल्कुल. और मैं आपको सच बता रहा हूँ कि एक बार जब पढ़ाई छूट जाती है 4-5 साल तक, उसके बाद पिकअप करना एक्चुअली बहुत मुश्किल होता है. क्यों? क्योंकि 4-5 जितनी जल्दी जल्दी आजकल सिलेबस चेंज हो रहे हैं, चाहे वो कॉमर्स का हो, चाहे वो किसी भी स्ट्रीम का हो, इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट. क्योंकि हो सकता है आपने जो पढ़ा हो वो कुछ और पढ़ा हो और अब जो सिलेबस चल रहा हो वो कुछ और हो, बट स्टिल यू हैव मैनेज्ड इट. दैट इज कमेंडेबल, Shilpa. थैंक यू सर.
Dilpa, now that brings me to the next question, that what has been your source of study material? आपने paper one की तैयारी कहाँ से करी? आपने paper two commerce की तैयारी कहाँ से करी? उसके बारे में कुछ हमें बताइए. सर एक्चुअली पहले मैंने यूट्यूब से एक्सप्लोर करना शुरू किया एंड फ्रॉम देयर आई गेट इन टच विद अनुज जिंदल सर. मुझे वहां से आपके प्लेटफॉर्म के बारे में पता चला. फिर वहां से मैंने आपका कुछ टाइम के लिए ट्रायल किया जो आप ट्रायल क्लासेस देते हैं सर. एंड वहां से मुझे बहुत अच्छा लगा उन वीडियोस को देखकर, तो मैंने अपने पेपर टू के लिए स्पेसिफिकली आपके चैनल को सब्सक्राइब किया एंड देन मैंने एनरोल किया उसके साथ. एंड पेपर वन मैंने आपके चैनल के साथ साथ अदर सोर्सेज से भी रेफर किया. एंड सबसे इम्पोर्टेंट सर जो मुझे हेल्प मिली वो मुझे आपके मॉक टेस्ट से मिली, जो 10 टेस्ट अवेलेबल है कोर्स के साथ, दैट आर अमेजिंग. वहां से मुझे बहुत बेनिफिट हुआ एंड आई स्टार्ट अलोंग माय जर्नी विद इट. फैंटास्टिक. अभी मैं जस्ट एक सेशन लेके आ रहा हूँ, वहां मैं यही बता रहा था कि जो मॉक टेस्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और अगर आपको मॉक टेस्ट ने हेल्प किया है तो आई थिंक उससे अच्छी चीज हमारे लिए कोई, उससे ज्यादा खुशी की बात हमारे लिए कुछ नहीं हो सकती. सर दैट इज अ चेक पॉइंट कि आपने जो पढ़ा है आप उसमें से परफॉर्म कितना कर पा रहे हैं, क्योंकि एब्सोल्युटली करेक्ट. यूजीसी नेट का इतना वास्ट सिलेबस है, इतना वास्ट है कि उसकी कोई एंड ही नहीं है, लिमिट ही नहीं है वहां पे. तो कहीं ना कहीं यू हैव टू स्टॉप एंड चेक योरसेल्फ. राइट राइट. शिल्पा जी ये बताइए, मेरे दिमाग में एक और सवाल आ रहा है कि स्टूडेंट्स जो जिनसे मैं बातें करता हूँ वो मुझे कहते हैं सर टाइम मैनेज नहीं हो रहा. आप तो मास्टर्स भी कर रहे थे, आप पढ़ा भी रहे थे, ठीक है, देन आई एम वेरी श्योर यू हैड अदर रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑल्सो. तो आपने किस तरीके से टाइम मैनेज किया, आपका डेली रूटीन क्या था, उसके बारे में कुछ हम बताइए. सर इन द बिगनिंग ऑनेस्टली इट वॉज नॉट दैट इजी. बुक्स के साथ बैठ पाना वॉज द मोस्ट डिफिकल्ट पार्ट फॉर मी, कि मैं एक घंटा दो घंटा भी ठीक से कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रही थी. Then I started. फिर मैंने शुरू में एक डेढ़ घंटे से स्टार्ट किया सर. एंड जॉब पे जाने से पहले मैं सुबह 4 बजे मैंने उठना स्टार्ट किया. दो ढाई घंटे मैं वो टाइम यूटिलाइज करती थी. फिर बीच में सर क्लासेस भी रहती थी मेरी, फिर वहां पे भी कॉलेज में भी मुझे पढ़ाना होता था तो उसके लिए भी मुझे प्रिपेयर करना होता था. राइट. फिर एक दो घंटा मैं शाम के टाइम में मैनेज करती थी सर. एंड एक यहाँ पे मैं एक छोटा सा पॉइंट मेंशन करना चाहूंगी सर. प्लीज प्लीज. जब मैं नहीं कर पा रही थी कुछ तो मैंने कुछ मोटिवेशनल वीडियोस देखे यूट्यूब पे. एंड एक बहुत फेमस मोटिवेशनल स्पीकर हैं, उनकी एक लाइन ने मुझे इतना टच कर दिया कि मेरे लिए जनवरी मंथ में 3 बजे उठ पाना भी पॉसिबल हुआ. द सिंगल लाइन, बिना जागे नसीब नहीं जागता. दिस लाइन इंस्पायर्ड मी सो कि मुझे 3 बजे भी बिना अलार्म के जगाने लगी. राइट राइट. और मुझे ऐसा लगता है कि जैसे आपने कहा कि सर इतना सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, बट कहते नहीं है कि हमारे पास हमेशा एक छोटा सा, मैंने इंग्लिश में एक वर्ड सीखा था इंटरस्टिसेस, हमारे पास बीच में गैप्स होते हैं आउट ऑफ ऑल द काम एंड ऑल द रिस्पॉन्सिबिलिटीज दैट वी हैव. और अगर उसका इस्तेमाल हम कर लेते हैं तो शायद वहीं से हमारे पास रिजल्ट्स आने लगते हैं. आई एम वेरी श्योर कि आपने, जैसे आपने कहा कि सुबह उठ के आपने इंटरस्टिसेस का इस्तेमाल किया, आपने अपनी क्लासेस के बाद इंटरस्टिसेस का इस्तेमाल किया, तो यू आर फिलिंग दोज गैप्स विथ योर प्रिपरेशन. वो तभी पॉसिबल है जब जो आप रिजल्ट चाहते हैं, यू आर वेरी पर्सिस्टेंट अबाउट इट, यू हैव अ लॉट ऑफ पर्सीवरेंस. आई थिंक दैट हैज ब्रॉट यू हियर शिल्पा. कुडोस टू दैट. डेफिनेटली सर, आपको अपने अंदर से ही एक्सप्लोर करना पड़ता है वो सब कुछ. एंड डेफिनेटली सबके अंदर वो स्ट्रेंथ होती है. सो आपको खुद को पता है कि आप वो कहां से किस टाइम पे कैसे निकाल सकते हैं. राइट. एब्सोल्युटली. ट्रूली ट्रूली सेड. शिल्पा दैट ब्रिंग्स मी टू द नेक्स्ट क्वेश्चन कि हर स्टूडेंट को कुछ ना कुछ टॉपिक तो डिफिकल्ट लगता ही है, चाहे वो डेटा इंटरप्रिटेशन हो, चाहे वो स्टैटिस्टिक्स हो, कुछ ना कुछ तो सबको डिफिकल्ट लगता है. तो आपको क्या टॉपिक डिफिकल्ट लग रहा था और आपने उसको कैसे टैकल किया? सर अगर पेपर वन की बात करें तो बाकी सब चीजें मेरे लिए इतना डिफिकल्ट नहीं रही जितना मेरे लिए पीपल एंड एनवायरमेंट. एंड मोस्ट डिफिकल्ट वाज द लॉजिकल रीजनिंग का, जो इंडियन स्कूल ऑफ थॉट्स एंड ऑल दैट थिंग. इंडियन लॉजिक वाज वेरी डिफिकल्ट फॉर मी क्योंकि वो मैंने पहले कभी स्टडी किया, सुना ही नहीं था एक्चुअली. एंड पीपल एंड एनवायरमेंट का सिलेबस बहुत वास्ट था तो वो इजी था लेकिन वास्ट बहुत था सर. सो ये दो टॉपिक्स मुझे पेपर वन के लिए थोड़े चैलेंजिंग लगे. एंड फॉर पेपर टू मोस्ट टॉपिक्स तो इजी, वो तो आपने पढ़े हुए थे क्योंकि एमबीए भी किया हुआ था और फिर बैंकिंग का भी आपको अच्छा एक्सपीरियंस है.
बट इनकम टैक्स मेरा पहले से ही थोड़ा वीक था, तो उसके लिए मुझे थोड़े ज्यादा एफर्ट्स लेने पड़े. बट मैंने आपके कुछ वीडियोस देखे थे सर, जहां से मुझे एक चीज के लिए बहुत हेल्प मिली. पहले मैंने अपनी स्ट्रेंथ को मार्कआउट किया, इंस्टेड ऑफ गेटिंग स्टक इनटू माय वीक सेक्शन, मैंने पहले अपनी जो स्ट्रेंथ थी उसको मार्क किया, देन जो वीक सेक्शन थे उनके लिए जैसे जैसे टाइम था वो अलॉट करके उनपे मैंने फोकस करके काम करना शुरू किया. एंड जैसे ही कोविड की वजह से एग्जाम बार बार पोस्टपोन्ड हुआ, तो मुझे उस चीज को और फर्निश करने के लिए, पॉलिश करने के लिए एक्स्ट्रा टाइम मिलता गया. एंड इसी तरह से सर मेरी 10 यूनिट पॉलिश होती गई. फैंटास्टिक. तो देखिए, जैसे मैं कहता हूँ ना कि हम बता तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को देते हैं कि भाई पहले स्ट्रॉन्ग एरिया पढ़ो, या फिर पैंडेमिक के टाइम पे भी मैं स्टूडेंट्स को बार बार बोल रहा था कि भाई इस टाइम को यूटिलाइज कर लो अपनी प्रिपरेशन को इम्प्रूव करने. बट आई थिंक इम्प्लीमेंट और एग्जीक्यूट सबसे अच्छी तरीके से शिल्पा आपने किया. फैंटास्टिक जॉब डन. थैंक यू सर. शिल्पा, दैट ब्रिंग्स मी टू द नेक्स्ट क्वेश्चन एंड अ वेरी इंपॉर्टेंट वन. स्टूडेंट्स के दिमाग में एक फैड डेवलप हो गया, एक मिथ सा डेवलप हो गया कि पास्ट ईयर्स लगा के चले जाओ और जेआरएफ क्रैक हो जाएगा. आप इस बात से कितना अग्री करते हैं और साथ साथ मॉक्स आपके हिसाब से कितने इम्पोर्टेंट है? सर डेफिनेटली पीवाईक्यूज एंड मॉक्स लगाना बहुत जरूरी है. जैसे मैंने पहले भी मेंशन किया, दीज आर द चेक पॉइंट, वो आपको बताते हैं कि हाउ सक्सेसफुली यू कैन परफॉर्म, हाउ सक्सेसफुली यू कैन अप्लाई दैट नॉलेज. बट करंटली जो इस बार का ट्रेंड हमने देखा यूजीसी का, ये टोटली डिफरेंट था. यूजीसी ने बहुत सारे सरप्राइजेस इस बार हमें एग्जाम दिए, और बहुत सारे सरप्राइज सर, क्योंकि एक्चुअली पेपर वो सो लेंथी कि इट वाज डिफिकल्ट टू कंप्लीट दैट इन 3 आवर्स. राइट. तो पहले बात तो उसको इतना चैलेंजिंग, डिफिकल्ट नहीं था सर एग्जाम, बट कॉम्प्लिकेटेड डेफिनेटली था, लेंथी था बेसिकली. और मोस्टली वहां पे क्या किया उन्होंने, स्टेटमेंट एंड रीजनिंग बेस्ड क्वेश्चन डाल दी कि आपको एक स्टेटमेंट पढ़ने में ही इतना टाइम लग जाता है, तो आपको वहां पे टाइम मैनेज करना पड़ता है. और वो टाइम मैनेजमेंट अगर आपने पीवाईक्यूज किए हुए हैं या मॉक्स किए हुए हैं, तो आपको पता है विद इन 3 आवर्स आपको कितना परफॉर्म करना है और कैसे right. करना है. राइट. एक क्वेश्चन पे कितना टाइम देना है, अगर नहीं हो रहा है तो लीव इट एंड मूव अहेड. तो आपको ये लीव इट वाला सर जो पॉइंट है, मोस्टली क्या होता है, हमसे एक क्वेश्चन नहीं सोल्व होता है, हम उसके चिपके रहते हैं, 5 मिनट 10 मिनट भी हम उसको स्पेंड कर देते हैं, स्टक हो जाते हैं. बट अगर आपने मॉक्स लगाए हैं या पीवाईक्यूज भी किए, तो आपको पता चल जाएगा कि ये नहीं हो रहा तो नहीं होगा, लीव इट, आगे बढ़ो. फैंटास्टिक, बहुत अच्छी बात आपने कही कि हमें स्टक नहीं होना है एक क्वेश्चन पे कि भाई ये नहीं हो रहा है तो यहाँ पे स्टक हो जाते हैं. ऐसा नहीं करना है आपको, जो आपको लीव इट छोड़ना पड़ेगा, बहुत सारी चीजों को साइड में रखना पड़ेगा कि नहीं. कई बार क्या होता है, स्टूडेंट्स ईगो पे ले लेते हैं कि यार स्टैट्स तो मैंने बहुत अच्छे से पढ़ा है, स्टैट्स कैसे नहीं सॉल्व हो रहा. सो यू हैव टू लीव इट एंड यू हैव टू मूव अहेड, बिकॉज आपको एग्जाम क्लियर करना है. वो एक स्टैटिस्टिक्स का क्वेश्चन जो है या फिर जो भी सब्जेक्ट का है, वो बहुत ज्यादा डिफरेंस अदरवाइज नहीं क्रिएट करने वाला. सर मेरा एक छोटा सा एक्सपीरियंस मैं यहां पे शेयर करूंगी. प्लीज प्लीज. देयर वाज अ क्वेश्चन फ्रॉम पार्टनरशिप. इट वाज अ वेरी सिंपल कैलकुलेशन, हजारों बार मैंने उनको किया रहेगा वो कैलकुलेशन, एंड इतना कि वो मुझे मतलब फिंगर टिप्स पे ही था. बट आई गॉट स्टक इन दैट क्वेश्चन. मैंने उसको एक बार किया, मेरा आंसर नहीं निकला, मैंने उसको दोबारा भी ट्राई किया, नहीं निकला, देन आई लीव इट. मुझसे नहीं हो रहा है इसका मतलब, क्योंकि टाइम बहुत कम बच गया था उस टाइम, और प्रेशर बहुत ज्यादा हो गया था. तो सर आई थिंक आपने बहुत स्मार्टली काम किया वहां पे, बहुत स्मार्टली काम किया आपने वहां पे, क्योंकि सर बहुत इजी कैलकुलेशन थी. अगर मैं सोचती कि सिर्फ प्लस माइनस है और मैं वहां पे लगी रहती, तो मेरे बाकी सब क्वेश्चन छूट जाते वहां पे. बिल्कुल बिल्कुल सही डिसीजन लिया आपने उस मोमेंट पे. शिल्पा, आप बहुत सारी बातें एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से हो गई. अब मेरे आखिरी दो सवाल. सबसे पहला सवाल कि अब आपका, क्योंकि इतने अच्छे परसेंटाइल से नेट जेआरएफ इन कॉमर्स क्वालिफाई हो गया है, सो अब आपके आगे क्या प्लान्स है? आप ऑलरेडी पढ़ा रही और ऑलरेडी टीचिंग, सो अभी क्या आपको टीचिंग ही कंटिन्यू करना है और यू वॉन्ट टू गेट इन टू पीएचडी? सर डेफिनेटली आई वॉन्ट टू गेट इन टू PhD, बिकॉज आई बिलीव कि हमें एक ही लाइफ मिली है, और उस लाइफ में मैं डॉक्टरेट जरूर बनना चाहूंगी. टीचिंग तो मैं उसके बाद भी कर सकती हूँ, लेकिन PhD मैं हमेशा नहीं कर पाऊंगी. और जो इस लेवल पे मेरा एनर्जी लेवल है एट दिस प्रेजेंट मोमेंट, ये एनर्जी लेवल शायद आने वाले 2 साल 3 साल 4 साल बाद ना भी हो, बट ये जो एनर्जी लेवल है सर, मैं इसको यूटिलाइज करके अपनी PhD में ये एनर्जी डालना चाहती हूँ. फैंटास्टिक शिल्पा, एंड आई ट्रूली अग्री की अभी क्योंकि आपने एग्जाम क्वालिफाई किया, तो वो कहते नहीं कि एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद एक अलग ही खुशी, अलग ही एक्साइटमेंट और अलग ही लेवल का कॉन्फिडेंस एंड एनर्जी रहती है इंसान के अंदर. तो आई थिंक ये बहुत ही सही टाइम है अगर आप डायरेक्टली PhD परस्यू करना चाहते हैं. एंड दूसरी बात ये भी है कि बहुत सारे कैंडिडेट्स को ये लगता है कि हमें टीचिंग थोड़ा एक्सपीरियंस करना है. आप तो ऑलरेडी टीचिंग एक्सपीरियंस कर चुके हैं, तो आपके लिए PhD में जाना एक बेटर ऑप्शन.
जी सर, परफेक्ट. नाउ दैट ब्रिंग्स मी टू द लास्ट क्वेश्चन शिल्पा, क्योंकि आपने एमबीए भी किया है, आपने एमकॉम भी किया है, यू हैव आल्सो क्वालिफाइड यूजीसी नेट इन कॉमर्स. आप हमारे स्टूडेंट्स को क्या एडवाइस देना चाहेंगे रिगार्डिंग देयर प्रिपरेशन? सर, मैं स्टूडेंट से कहना चाहूंगी कि जब भी आप कोई भी लाइक एम करते हैं, सो यू हैव टू बी कंसिस्टेंट विद दैट. आपने अगर कर लिया है कि मुझे लेक्चरर ही बनना है, क्योंकि ये फोकस करने से पहले मैंने काफी चीजें एक्सप्लोर भी की. लाइक मैंने इसके अलावा सोचा मैं आरबीआई का भी एग्जाम देना चाहती हूँ. इससे पहले मैं सोच रही थी मैं नबार्ड के लिए भी दे सकती हूँ, क्योंकि मेरा बैंकिंग एक्सपीरियंस वहां पे काउंट हो जाएगा. देन थर्ड नंबर पे मैंने सोचा मैं लेक्चरशिप में जाना चाहती हूँ. तो ये सब एक्सप्लोर करने के बाद, अपनी प्रायोरिटीज सेट करने के बाद, मुझे ट्रूली फील हुआ कि मुझे लेक्चरशिप ज्यादा लाइक अच्छा रहेगा करियर पॉइंट ऑफ व्यू से भी एंड फैमिली प्रायोरिटीज से भी. तो उसको सर मैंने पहले एक्सप्लोर किया अपने आप को, और एक्सप्लोर करने के बाद फिर मैंने सिर्फ और सिर्फ उस पे ही फोकस किया कि मुझे ये नेट जेआरएफ 2021 निकालना ही है एट एनी कॉस्ट, बट मुझे वो निकालना ही था. सो इट वाज लाइक अ डू एंड डाई सिचुएशन. तो जब आप चीजों को इतना सीरियसली लेते हैं तो डेफिनेटली, वो कहते हैं ना सर, जब आप किसी चीज को शिद्दत से चाहते हैं तो वो पूरी कायनात आपको उससे मिला देती है. तो मैं स्टूडेंट्स को एक चीज चाहती हूँ कि आप अपने एम को शिद्दत से चाहिए. एक बार नहीं होता तो कोई बात नहीं, फेलियर्स भी आपको बहुत कुछ सिखाती हैं. जरूरी नहीं है सक्सेस से ही हम सब कुछ सीखते हैं, फेलियर्स से हम बहुत कुछ सीखते हैं. सो अगर जिनका हो गया उनका बहुत अच्छा है, जिनका नहीं हुआ वो भी डिसअपॉइंट नहीं हो, और एक बार फिर से अपने आप को मोटिवेट खुद करें कि यू आर द योर बेस्ट फ्रेंड. आप जितना अपने आप को जानते हैं उतना दूसरा कोई नहीं जानता है. So, आप अपने आप को मोटिवेट करके एक बार फिर से प्रिपरेशन कीजिए, और जो नए स्टूडेंट्स हैं डेफिनेटली उनमें तो नया जोश होगा ही, तो वो तो अपने को एकदम शिद्दत से पूरा करने के लिए लग सकते हैं सर, एंड दिस इज द बेस्ट टाइम. फैंटास्टिक शिल्पा, आई थिंक आपने बहुत ही अच्छी बात कही कि जिनका नहीं हुआ है अगर वो डिटरमिंड है, शिद्दत से चाहते हैं, तो उनको दोबारा कोशिश करनी चाहिए. और जो नए बच्चे हैं उनके अंदर तो अभी आई थिंक बहुत ही एक्साइटमेंट होगी, क्योंकि अब उनको पता चल चुका है कि इतना ज्यादा कंपटीशन है, 1,34,000 लोग बैठ रहे हैं, उसमें से कुछ इतने लिमिटेड 1% लोग पास हो रहे हैं. तो आई थिंक उनको बहुत मेहनत करने की जरूरत है, एंड दिस इज द राइट टाइम एज यू राइटली पॉइंटेड आउट, बिकॉज 3 महीने पता भी नहीं चलेंगे कब खत्म हो जाएंगे, एंड द एग्जाम विल बी हियर. डेफिनेटली सर. तो थैंक यू सो मच शिल्पा, इट हैज बीन वंडरफुल इंटरेक्टिंग विथ यू. आई थिंक बहुत ही अच्छा लगा आपसे बात करके, और आपने बहुत ही अच्छी अपनी इंस्पिरेशनल जर्नी हमारे साथ शेयर करी, विच आई एम वेरी श्योर जो भी स्टूडेंट्स देखेंगे, जो भी हमारे व्यूअर्स देखेंगे, दे आर गोइंग टू फील टच्ड अबाउट इट. तो थैंक यू सो मच एंड हार्टियस्ट कांग्रेचुलेशन वंस अगेन शिल्पा. थैंक यू सो मच सर. थैंक यू. सर, शुड आई लीव नाउ?